Welcome to AR Kids World. जी हाँ तो नन्हे दोस्तों, आज मैं आपको कहानी सुनाने लगा हूँ रहम दिल चिड़िया की। एक दफा का जिक्र है कि एक चिड़िया उड़ती हुई कहीं जा रही थी। मौसम भी बहुत खुशगवार और हसीन था और चिड़िया मजे मजे से उड़ रही थी। अचानक एक कौवे ने चिड़िया पर हमला कर दिया। हाय मैं मर गई, हाय मैं मर गई, ये क्या कर रहे हो, मुझे क्यों मार रहे हो? चिड़िया बहुत चीखी चलाई, लेकिन कौवे को पता नहीं क्या सोची कि वो ऊपर जाए और ऊपर से सीधा आकर चिड़िया को पंजे मारे। कौवे ने चिड़िया को अच्छा खासा जख्मी कर दिया था। चिड़िया उड़ते उड़ते गिर पड़ी। किसान की नजर जब जख्मी चिड़िया पर पड़ी तो वो बहुत परेशान हुआ। किसान चिड़िया को उठाकर घर ले आया। किसान की बीवी ने चिड़िया की मरहम पट्टी की और उसको खाना खाने को दिया और पानी पिलाया। 3-4 दिन की खिदमत से चिड़िया सेहतमंद और तंदुरुस्त हो गई। चिड़िया ने किसान और उसकी बीवी का शुक्रिया अदा किया और उड़ गई। अगले दिन बीजों की एक टोकरी के साथ चिड़िया किसान के घर दोबारा आई और उसे रहम दिल इंसान, तुमने और तुम्हारी बीवी ने जो मेरी खिदमत की है उसके बदले में मैं तुमको ये बीज तोहफे में देती हूँ। तुम इनको खेतों में बो देना और अगले ही दिन इस फसल का फल तुम्हें मिल जाएगा। किसान और उसकी बीवी ने चिड़िया का शुक्रिया अदा किया और बीज ले जाकर खेतों में बो दिए। अगले दिन जब किसान और उसकी बीवी खेतों में गए, वो तो हैरान हो गए। उनकी तो हैरत से आंखें खुली की खुली रह गईं। इतने इतने बड़े हलवा कद्दू उस पर लगे हुए थे। किसान और उसकी बीवी हलवा कद्दू तोड़कर घर ले आए। जैसे ही उन्होंने पहले हलवा कद्दू को काटा तो अंदर से सोने और हीरे निकल आए। किसान और उसकी बीवी बहुत हैरान हुए और बहुत खुश हुए। उन्होंने सारे हलवा कद्दू बारी बारी काटे तो सब में से सोना और हीरे निकले। उन्होंने रहम दिल चिड़िया को बहुत दुआएं दी और हंसी खुशी रहने लग पड़े। Please like, subscribe and share our channel with your friends, family and others. Thank you.